हेलो दोस्तों, कैसे हो। तो आज हम बदलने वाले हैं ये मशीन है CA12, ठीक है ना। तो इस मशीन के हम क्रॉस ओवर के बटन निकाल चुके हैं जो पीछे के होते हैं बैक पैनल के, ठीक है ना। तो इन बैक पैनल के जो है स्विचों को चेंज कर रहे हैं, इनको हमने साफ़ भी कर लिया है और इनके पुराने स्विच तो इधर पड़े हुए हैं, ठीक है। और नए स्विच हम इधर लगाने वाले हैं अभी। अगर इसका पूरा वीडियो आप देखना चाहते हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, पूरा वीडियो देखें। चलिए करते हैं इसको और उसके बाद दिखाएंगे।